दफन है। अब इसी के साथ ही रुकना पड़ेगा। दोस्तों नमस्कार, मैं आ चुका हूँ शमशान घाट पे और ये रास्ता सीधा शमशान की तरफ को जाता है। हम चल पड़े इसी रास्ते पे और यहाँ से कुछ ही दूर पे शमशान है। बहुत जल्द आपको वहाँ पहुँच के वहाँ का व्यू दिखेगा। और चैनल सब्सक्राइब ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को भी शेयर कर दें दोस्तों में, और लाइक करें, कमेंट भी दीजिए अपने, और हमें प्लीज़ सपोर्ट करिए। आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। और हमें 12 बजे से 2 बजे तक का यहाँ रहने के लिए टाइम दिया गया है, तो हम 2 बजे तक रुकेंगे और ये चैलेंज तो पूरा करना ही है। नमस्कार, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल कालीरा 2 में, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता आपका भाई RKD। आपकी डिमांड थी शमशान घाट पे जाएं, तो मैं दोस्तों शमशान घाट पे आ चुका हूं और यहाँ पे आज नाइट स्टे करने वाला हूं। और मेरे साथ कुछ साथी थे, वो आने से इनकार कर दिए कि हम नाइट में नहीं जाएंगे, क्योंकि ये बहुत खतरनाक गंगा के किनारे घाट में बसा हुआ ये शमशान है, क्योंकि यहाँ पे जंगली जानवरों का भी बहुत ज़्यादा डर है। हमें बहुत सतर्क रहना पड़ेगा। तो भाई बस आपसे एक रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। और नवरात्र की लास्ट रात है ये, तो लोग एंजॉय कर रहे हैं। साउंड की आवाज़ आ रही है। एक बार मैं आपको ये व्यू दिखा देता हूँ दोस्तों। ये अभी कोई लाया गया है और ये यहाँ पे रखा जाता है दोस्तों। अग्निदाह होता है यहाँ पे। इधर पता नहीं क्या है, कुछ जंगली जानवरों की आवाज़ आ रही, थोड़ा सतर्क रहना। कैमरा इधर लेके आइए। यहाँ पे क्या है, लोगों का ना बहुत लोगों में डर है कि ये शमशानों में महाशमशान है और गंगा तट के ऊपर बसा हुआ है। फट तो मेरी भी रही है, क्योंकि जो साथ में आए थे 3-4 लोग, वो आने से इनकार कर दिए, तो हम यहाँ 2 ही लोग आ पाएंगे। एक और भाई मेरे साथ हिम्मत किए हैं। कैमरा इधर। ये आप देख सकते हैं, एक बार कैमरा इधर मारना।
बट इधर आइए, इस पे कैमरा मारना। ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे जो लोग लाते हैं पन्नी वगैरह छोड़ देते हैं, हालांकि इसको उठा के एक साइड में रख देना चाहिए। और ये कफन का कपड़ा शायद यहाँ पड़ा हुआ है, ये आप देखते हैं, ये यहाँ पड़ा हुआ है, कफन है। अब इसी के साथ ही रुकना पड़ेगा। कफन पे बैठना ठीक नहीं है। आप कैमरा इधर लाइए। ये शमशान की राख है, इसे मैं थोड़ा सा ले लेता हूँ और लगा भी लेता हूँ। अभी इस आग में गर्माहट है, क्योंकि इधर से काफ़ी गर्माहट आ रही है भाई। यहाँ पे बैठता हूँ और फिर देखो, अभी यहाँ पे जो कुछ भी है समझ में नहीं आ रही चीज़ें, ऐसा लग रहा है ऊपर जैसे कोई जानवर हो, टीन में आवाज़ आ रही है ऊपर। कौन है? ये भाई ना ऊपर से आवाज़ हो रही भाई, वो अजीब सी आवाज़ हो रही है, ऐसे लग रहा है जैसे टीन। इधर क्या हुआ? देखो, यहाँ कोई मौजूद है तो हमें प्लीज़ डराइए नहीं। हम यहाँ पे कुछ तो है। ओए ओए ओए, कैमरा ऊपर मारना। कुछ क्या यार, यहाँ पे समझ में नहीं आ रही चीज़ें। और ये साइड में, इधर आओ, बाहर की तरफ आओ। कैमरा इधर मारना। यहाँ पे कैमरा रखो ज़रा, इस साइड में। इधर से कुछ आवाज़ें हो रही हैं। ये जो जगह है ना, ये वाली, साफ सी बात है कुछ एक्टिविटी हो रही है, क्योंकि छत ऊपर से आवाज़ आती है टीन की। और यहाँ पे ये देख रहे हैं ना आप, पता नहीं क्या जानवर, जैसे कोई गया उधर।
देखो यहाँ पे जानवर बहुत हैं। उधर की तरफ जाता हूँ। यहाँ पे कोई चिड़िया विड़िया भी ऊपर नहीं बैठेगी, किसी चिड़िया की आवाज़ हो। दो घंटे पूरे हो गए हैं और अब यहाँ से हम निकल जाएंगे। अब यहाँ पे बिल्कुल रुकना नहीं चाहते। इधर कैमरा मारिए। पता नहीं क्या अजीब सी आवाज़ हो रही है। कैमरा लेके इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। इधर कोई परछाई दिखी है अभी, क्या है? हमारा 2 घंटे का चैलेंज तो पूरा हो गया और अब नेक्स्ट टाइम फिर मैं कोशिश करूँगा। अकेले बहुत प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पे, और फिर दोबारा आने की कोशिश करूँगा। गुड नाइट।